Maharajganj in Uttar Pradesh did not see voting for a while as there were voters wanting that their local area be safeguarded from animals destroying their crops. This went on for a while. Then they submitted a demand with the SDM and then resumed casting of votes. इन लोगों का गांव जो है जंगल के किनारे बसा हुआ है और जंगली जानवर जो आते हैं इनकी फसल खा जाते हैं और इनकी मांग ये थी कि बाढ़ लग जाए तो हम लोगों का जो है जानवर से बचाव होगा, जंगल भी सुरक्षित रहेगा। इस पर इनका जो मांग था वो मांग पत्र ले लिया गया और इनके द्वारा आश्वासन भी दिया गया कि ठीक है अब हम लोग वोटिंग करने जा रहे हैं और वोट डालेंगे।